सामी का घोंसला एक दरख्त की ऊंची शाख पर था, जहां वो सुकून से बैठकर नगमे गाता था। एक तूफानी दिन हुआ और हवाओं ने इसका घोंसला गिरा दिया। सामी डरा डरा और सर्दी से कांपता हुआ मदद की तलाश में था। फिर इसे अपनी माँ की सिखाई हुई दुआ याद आई, जिसे पढ़ते ही उसे सुकून मिल गया। हल्की बारिश और नरम हवाएं चलने लगे और एक गलहरी सामी को अपने पास ले आई। उसे गरम मीठे और नरम पत्ते दिए। सामी अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए बोला कि वो अकेला नहीं छोड़ा गया।